લાલચ વ્યક્તિને એટલા હદ સુધી નુકસાન પહોંચાડી બેસે છે જેનો અંદાજો પણ ન લગાવી શકાય છે હા તમને એવું થતું હશે કે હું આવું કેમ બોલી રહ્યો છું પણ આ બોલવા પાછળનું કારણ છે લોકોની લાલચનો ફાયદો ઉઠાવી કરોડો રૂપિયા કમાતા ગઠિયાઓ જે હા હાલમાં એક એવો કિસ્સો બનાસકાંઠામાંથી સામે આવ્યો છે જેમાં ગઠિયાએ પૈસા ડબલ કરવાની લાલચ આપી પંદર હજાર જેટલા લોકોને છેતરી લીધા છે શું છે આખો બનાવ તેના પર વિગતે વાત કરવી છે આ વિડીયોમાં નમસ્કાર વાઇપ્સ ઓફ ઇન્ડિયા સાથે હું પાર્થ હાલમાં એક સમાચાર સામે આવ્યા છે જેમાં જાણવા મળ્યું છે કે બનાસકાંઠામાં એક નિરંજન શ્રીમાળી નામના વ્યક્તિએ પંદર હજાર જેટલા લોકોને છેતરી લીધા છે વાત છે ઓક્ટોબર બે હજાર ત્રેવીસ જ્યાં એક ગઢિયાએ બનાસકાંઠામાં નાવ સ્ટાર્ટ વે નામની સ્કીમ લોકો સામે રજૂ કરી હતી અને લોકોએ પૈસા ડબલ કરવાની આ સ્કીમની લાલચમાં આવી ઘણા બધા પૈસાનું રોકાણ કર્યું હતું પણ તેમને કાંઈ જાણ નહીં હોય કે આ સ્કીમ લોન્ચ કરનાર એક ગઠિયો છે નિરંજન શ્રીવાળી નામના વ્યક્તિએ ઓક્ટોબર બે હજાર ત્રેવીસમાં પૈસા ડબલ કરવાની લાલચ આપી બનાસકાંઠામાં નાવ સ્ટાર્ટવે નામની પોન્જી સ્કીમ રજૂ કરી હતી જેની અંદર પંદર હજાર જેટલા લોકોએ પોતાના પૈસાનું રોકાણ કર્યું હતું અત્યાર સુધી મળતી માહિતી અનુસાર 1 કરોડ 30 લાખ જેટલા પૈસા આ ગઠ્યો શેરવીને બેઠો છે શું છે આખો બનાવ કેવી રીતે આ ગઠિયાએ લોકોને લાલચ આપી હતી તેના ઉપર સીઆઈડી ક્રાઈમના એસપી હિમાંશુ વર્માએ શું કહ્યું ચાલો સાંભળીએ અ इसमें देखिए एक नाउ ना स्टार्ट वे आ, करके एक एमएलएम स्कीम जो है वो आ, आ, ये બનાસકાઠામાં चल रही थी जिसको जो सी क्राइम के ध्यान पे आया था जिसमें दिसंबर के पहले हफ्ते में एक गुना जो है वो रजिस्टर किया गया था जिसमें मेन जो आरोपी हैं वो निरंजन शिमाली और प्रफुल मकवाना है तो इसमें जो ये निरंजन शिमाली है ये मतलब तो दोनों ही भागे हुए थे लेकिन निरंजन शिमाली को तो जो है हमने कल सूरत से इसकी धर पकड़ की है और ये एम स्कीम जो थी इसमें लगभग ये अक्टूबर 2023 से चालू की गई थी जो लगभग इन्होंने जो है दस महीने के आसपास चलाई उसके बाद ये दोनों जो है वो भाग गए थे उन्होंने लगभग 130 करोड़ रुपया जो है वो इन्होंने कारों से इकट्ठा किया था जिसमें लगभग अभी वापस करने के लिए छियासी करोड़ रुपया जो है मोटा मोटा तौर पे इनको अभी वापस करना है ऐसा अभी प्राइमरी पूछताछ में अभी सामने आया है इसमें टोटल रोकाणकार की जो संख्या है वो पंद्रह से ज़्यादा थी और काफी ज्यादा मेजोरिटी पैसा अभी देना बाकी है तो जिसके चलते हमने गुना रजिस्टर किया था और निरंजन श्रीमाली की हमने इसमें की है कोई पुराका हमको मिला है कि वो पैसे कहाँ उसने डाले हैं कहाँ पे उसने पैसे खर्च किए हैं और या प्राइवेट कोई किया है इसमें देखिए क्योंकि अभी ये बा, बा, लेट नाइट ही हमने इसकोरेस्ट किया तो अभी प्रा, बहुत प्राइमरी स्टेज है तो इसमें बहुत ज़्यादा पूछपरछ अभी नहीं हुई है तो रिमांड की प्रोसेस हम जो है वो करेंगे तो उसका मेनली ग्राउंड यही रहेगा कि इसने वो जो पैसा जो लिया है वो कितने लोगों से लिया है आ, क्या उसका इसने दस्तावेज तैयार किए थे उसके बाद कहाँ उसने जो है प्रॉपर्टी ली है क्रिप्टो में लगाया है कि कहाँ लगाया तो वो सारी चीज़ें जो हैं अभी तपास में आगे आएंगी लेकिन जो इसका एक जो जो सॉफ्टवेयर ये मेंटेन करता था जिसमें ये एंट्रियाँ रखता था तो उसमें लगभग जो मोटा मोटा मैंने आपको बताया कि 130 करोड़ रुपया जैसा इस इन्होंने जो है इकट्ठा किया था लगभग 15000 से ज़्यादा रोकणकारों से और ये रोकणकार ना सिर्फ गुजरात के थे बल्कि राजस्थान से लगते हुए जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं जैसे कि बांसवाड़ा हो गया उदयपुर हो गया और महाराष्ट्र से भी कुछ लोगों से इन्होंने जो है पैसा लिया था कैसे चलाता था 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 वो कमीशन किसी को देता था या सिस्टम था या सिस्टम ये देखिए वही जो जो क्लासिक स्कीम होती है है तो इसने शुरू में जब इसने स्टार्ट किया था अक्टूबर तेईस से तो इसने तब बोला था कि मैं तीन परसेंट रोज का दूंगा और सत्तर दिन में आपके पैसे डबल कर दूंगा उसके बाद जनवरी 2024 से इसने स्कीम दूसरी लेके आया फिर उसमें इसने बोला कि मैं एक रोज का पैसा दूंगा तो उसमें लगभग दो दिन बाद में आपका पैसा डबल करके आपको दे दूंगा इस तरीके से ये जो है लालच लोगों को देता था उसके बाद इसने बहुत सारे पिरामिड लेवल के मतलब बहुत सारे लेवल इसने एमएलएम में निकाले हुए थे तो लगभग 21 लेवल जैसे थे तो उसमें अपने नीचे अगर आप 20 लोगों को ऐड करते हैं तो आपको जो है डेढ़ से ढाई परसेंट के बीच में कमीशन आपको मिलेगा जो ऐड करवाएगा उसको तो जैसे पिरामिड स्कीम होती है उसी तरीके का इसने जो है किया और उसमें लालच इस, इसने कुछ कमीशन का लालच ये देता था कुछ गिफ्ट्स का जैसे कि फोन्स हो गए या फिर आपके जो दिखा के और कमीशन को दिखा के लोगों को जो है लालच देता था और उनसे जो है पैसे इकट्ठा करते हैं कॉमेंट करो वेब्स ऑफ